तो हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों उम्मीद होगा कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme 9i चाहे Realme 9 चाहे Realme 9i 5G चाहे Realme 9 Pro फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों यदि आप Realme से इनमें से कोई भी फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो दे रहा होगा, चाहे आपका स्पीकर फट गया होगा, तो मैं आपको 3 ऐसे सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। 100% गारंटी के साथ का तो वर्किंग सेटिंग है। तो यदि आप भी अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलिए गाइज मैं आपको सेटिंग को बताता हूँ। लास्ट वाला सेटिंग सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो उसे आपको ज़रूर देखना है। सबसे पहले आना अपन मोबाइल के सेटिंग में, उसके बाद ऊपर यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन होगा। यहाँ पर आपको सर्च करना मोनो ऑडियो। तो चलिए मोनो ऑडियो आपको सर्च कर देना है। तो गाइज यहाँ पर आपको मोनो ऑडियो दिखाई दे रहा होगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होगा, तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। इससे आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और यहाँ पर चैनल बैलेंसिंग दिया है, यह सेटिंग क्या है मैं आपको बता देता हूँ। या आपके फ़ोन में एक और कर देंगे तो आपके फ़ोन में केवल एक ही ब्लूटूथ में सुनाएगा, एक और नहीं। तो इसे आपको बीच में रखना है और आपको मोनो ऑडियो को ऑन कर देना है। ये ऑन रहेगा तो आपका आवाज़ बहुत ही तेज़ रहेगा। तो फर्स्ट सेटिंग करने के बाद अब आपको बैक आना है। अब आपको आना अपने साउंड एंड वाइब्रेशन में। साउंड एंड वाइब्रेशन में आने के बाद यहाँ पर आपको मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म सभी को फुल कर देना है। यहाँ पर सभी को फुल कर देना, इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही तेज़ हो जाएगा। तो दूसरा सेटिंग करने के बाद अब आपको लास्ट वाला सेटिंग करना सबसे इम्पोर्टेंट। यहाँ पर आपको सर्च करना डेवलपर ऑप्शन। तो चलिए डेवलपर ऑप्शन में आ जाते हैं। लास्ट वाला सेटिंग बताने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, यदि आप अपने Realme 9i चाहे Realme 9 चाहे Realme 9 5G चाहे Realme 9 Pro को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो मैंने उस टॉपिक पर वीडियो बना, आई कार्ड एंड स्क्रीन पर दे दूँगा, जाके देख सकते हैं। गाइस इसमें नीचे आने बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एक इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। ये आपके फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाने के लिए देता है, लेकिन किसी को पता नहीं होता है कि यह कहाँ रहता है। तो आपको इसे ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका फ़ोन की आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। और यदि आपको डेवलपर ऑप्शन इनेबल नहीं करने आता तो आपको अबाउट फ़ोन में जाना है, बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको इन तीनों सेटिंग को कर देना और अपने स्पीकर को एक बार अच्छे से क्लीन कर लेना। जो भी डस्ट वगैरह होगा वह साफ़ हो जाएगा, इससे भी आपका आवाज़ बढ़ जाएगा। तो गाइस ऐसे ही साइंस एंड टेक्नोलॉजी वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेगा। चलिए मिलते अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।